इस छोटे से वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि बम्बिल बी क्रिम्सन क्लोवर में कैसे पॉलिनेशन करती है। तो ये अमेरिका में बड़ा कॉमन प्लांट है, सड़कों के किनारे हो रहा है। तो ये है भौरा बम्बिल बी, बॉम्बस ल्यूकोरम बोलते हैं इसको। इसके जो पीछे वाला भाग देख रहे हैं तो ये वाइट टेल कहलाता है, वाइट टेल बम्बिल बी कहलाती है। ये भौरा है, बम्बिल बी है जो इस पौधे के अंदर पॉलिनेशन करती है। एक और क्लोजअप देखिए, पीछे वाला पार्ट एब्डोमेन का देखें सफ़ेद रंग का है, ये इसकी